ओके लैला मजनू, टाइम आप। थोड़ा टाइम और नहीं मिल सकता? नहीं। शुरू करें? एक मिनट, तुम लोग ऑपरेशन शुरू करने वाले हो? मुझे तो बेहोश होना चाहिए, राइट? मुझे सबकी आवाजें कैसे सुनाई दे रही हैं? नो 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 सैम, मुझे बहुत दर्द हो रहा है। ये सब मैंने प्लान किया था और सब मेरे मुताबिक होगा। मुझे जेल नहीं जाना है। जेल? ये तुम क्या बोल रहे हो सैम? कोई जेल नहीं जाने वाला। नए हार्ट को इंजेक्ट करो, वापस अंदर डाल दो, बात खत्म। What the hell is going on? एनीवे, इस गुप्ता को कोई शक तो नहीं हुआ है ना? बहुत प्यार करता है तुमसे।